लो जी, आप आगे सर्विस करवाने यहाँ से। बाइक का सर्विस का काम है यहाँ से। यो मेरी बाइक लेकर गेड़ा मारने गया, यो देख लिया माल स्टॉक। यो गड्डियाँ खड़ी यहाँ बाहर सर्विस करने की। अरे एवरग्रीन के सामने है बिल्कुल। बंदे का नाम भी दिखा दी मैं, सोनू ऑटोमोबाइल सेंटर। जा रहा अपनी गड्डी का गेड़ा लेकर, जैसे ही आएगा फिर दिखाता हूँ आप लोगों को। लो जी, यो मिस्त्री आएगा बाइक लेकर। भाई साहब बाइक कह रहा ठीक है और चले ले थोड़े दिन फिर करेंगे सर्विस। इसने बाइक में कम तेल था, भाई ने पै दिया बाइक में तेल और हमारी बाइक होगी रेडी। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस।